नमस्कार दोस्तों, क्या आपको पता है ये इतने सारे स्लीपर्स यहाँ क्या कर रहे हैं? स्लीपर्स यानी ये जो रेलवे ट्रैक पर आपको सीमेंट के तख्ते जैसा दिखाई पड़ता है ना, इसको कहते हैं। तो होता क्या है, एक टाइम बाद जब इसकी समय सीमा समाप्त हो जाती है तो रेल के सुरक्षित संचालन के लिए नए स्लीपर्स लाए जाते हैं और पुराने ट्रैक को उखाड़ कर ये पुराने स्लीपर्स हटाए जाते हैं और इस मशीन की हेल्प से नए स्लीपर्स जो हैं वो लगाए जाते हैं। और जो पुराने स्लीपर्स हैं उनको यहाँ से उठाकर एक स्थान पर रख दिया जाता है जहाँ पर उनका बहुत सारा ढेर लग जाता है और वो ढेर कुछ इस तरीके का आपको दिखाई पड़ता है।